हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में लेकर आ गया हूं दोस्तों करंट अफेयर, जो पिछले कुछ 3 से 4 महीने के करंट अफेयर्स है दोस्तों, जो काफ़ी एग्ज़ाम में पूछे जाने की संभावना है और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट मैंने सिलेक्ट किए हैं दोस्तों। तो चलिए आज की वीडियो हम जान लेते हैं। करंट अफेयर्स आपको याद करवाएंगे दोस्तों। यहाँ पे 15 से 20 हम करंट अफेयर्स करेंगे। इसी तरह के वीडियो को आप देखने के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मैं रोज़ाना एक वीडियो इस तरह का डालता हूं दोस्तों, ताकि आप लोगों को एग्ज़ाम से रिलेटेड कुछ हेल्प हो सके। यह जो है आपका रेलवे, एसएससी, जितने भी सीजीएल, एलडीसी, ग्रुप डी, एलपी टेक्नीशियन, लोको पायलट जितने भी है दोस्तों, सभी में ये पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए हम जान लेते हैं आज के इस वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है। तो विश्व ब्रेल दिवस जो मनाया जाता है दोस्तों, ये 4 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व ब्रेल दिवस के रूप में हम 4 जनवरी को मनाते हैं। आगे है कि हाल ही में वसंत डावखेर का निधन हो गया। वह थे दोस्तों एक राजनेता थे, वसंत डावखेर, जिसका निधन हो गया हाल ही में कुछ दिन पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जॉर्ज वी ने किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। तो जॉर्ज वी जो है वो लाइबेरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं दोस्तों, जिसने शपथ लिया है वो लाइबेरिया के जॉर्ज वी ने। 98 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा 2 मिशन गोल्ड और आइकॉन शीघ्र लॉन्च किए जाने की घोषणा की गई। ये किसके द्वारा, ये जो है अंतरिक्ष एजेंसी 2 मिशन गोल्ड और आइकॉन जो है लॉन्च करने की जो घोषणा की गई है, नासा के द्वारा की गई है दोस्तों। तो 98 का बी हो जाएगा नासा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि हाल ही में भारत सरकार ने कब से कब शुरू हुए 7.75% बचत कर योग बॉन्ड 2018 लॉन्च करने की घोषणा की थी। भारत सरकार ने कब से शुरू हुए, मतलब इतने बचत पे जो है बॉन्ड 2018 लॉन्च करने की घोषणा की। तो ये हो जाएगा आपका बी, 10 जनवरी 2018 को जो है ये घोषणा किया था भारत सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि किस वर्ष व्यापार विकास और संवर्धन परिषद का गठन किया गया था। तो ये हो जाएगा आपका 2015 में जो है व्यापार विकास और संवर्धन परिषद का गठन किया गया था 2015 में। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। 101 नंबर है दोस्तों कि हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने वर्चुअल आईडी पेश की है। उस आईडी में कितने अंकों की संख्या होगी। ये भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने वर्चुअल आईडी जो पेश की है, उस आईडी में कितने अंकों की संख्या होगी दोस्तों। तो ये हो जाएगा 16 अंकों की संख्या होगी। 101 का सी हो जाएगा। 102 नंबर है दोस्तों कि 6 जनवरी 2018 को संपन्न हॉफमैन कप 2018 का खिताब स्विट्जरलैंड ने किस देश को पराजित कर जीता। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों जर्मनी, जो फाइनल में पहुंचा था। जर्मनी और स्विट्जरलैंड ने इस जर्मनी को हरा के जीता, स्विट्जरलैंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में संपन्न महिला टेनिस प्रतियोगिता शेनज़ेन ओपन 2018 में महिला एकल का खिताब किसने जीता। तो ये हो जाएगा सिमोना हालेप जो है ये एकल खिताब जीता महिला का, सिमोना हालेप। 103 का हो जाएगा बी। 104 नंबर है दोस्तों कि कतर ओपन 2018 टेनिस प्रतियोगिता में पुरुष एकल विजेता कौन रहा है। तो ये जो प्रतियोगिता हुआ था कतर ओपन 2018 टेनिस प्रतियोगिता में पुरुष का जो एकल खिताब जीता था वो था दोस्तों गेल मोफिल्स। ये 104 का सी हो जाएगा। गेल मोफिल्स जो है ये एकल खिताब जीता था। 105 नंबर है क्वेश्चन दोस्तों कि जनवरी 2018 में संपन्न टाटा ओपन 2018 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता। तो ये हो जाएगा आपका बी, गाइल्स सिमोन जो है ये 2018 का संपन्न टाटा खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 106 नंबर दोस्तों, देख लेते हैं कि ब्रिस्बेन इंटरनेशनल 2018 टेनिस प्रतियोगिता के पुरुष एकल विजेता कौन है। जो ब्रिस्बेन इंटरनेशनल 2018 टेनिस प्रतियोगिता जो हुआ था उसके पुरुष एकल विजेता कौन है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा निक किर्जियोस। 106 का सी हो जाएगा निक
किर्जियोस ने कल खिताब जीता था ब्रिस्बेन इंटरनेशनल 2018 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 107 नंबर दोस्तों कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा भारत और कनाडा के बीच किस क्षेत्र में सहयोग हेतु समझौता ज्ञापन को मंजूरी प्रदान की गई। ये सभी करंट अफेयर्स है दोस्तों, हाल ही में जो घटना घटित हुआ है उसी को हम बता रहे हैं कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा भारत और कनाडा के बीच जो सहयोग समझौता ज्ञापन हुआ उस किस चीज़ पे मंजूरी दिया गया दोस्तों। 107 का उसका विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्षेत्र पे ये मंजूरी दिया गया। 107 का सी हो जाएगा विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्षेत्र। 108 नंबर है हमारा कि हाल ही में किस देश में खाना लूटने को लेकर भड़की हिंसा में कई लोगों की मौत हो गई। कौन सा देश जो है जो खाना लूटने को लेकर भड़की हिंसा में जो है वहाँ पे हिंसा जो हुआ खाना को लूटने को लेकर तो कई लोगों की मौत हो गई। ये देश है दोस्तों वेनेजुएला। 108 का सी वेनेजुएला में जो ये घटना घटित हुई। 109 नंबर है दोस्तों कि हाल ही में स्विस कंपनी गैलप इंटरनेशनल एसोसिएशन के ग्लोबल लीडर्स नामक सर्वे में विश्व के शीर्ष 12 नेताओं की सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कौन से स्थान पर रहे। ये नरेंद्र मोदी का जो स्थान है ये तीसरे स्थान पर रहे। ये स्विस कंपनी गैलप इंटरनेशनल एसोसिएशन के ग्लोबल लीडर्स नामक सर्वे में नरेंद्र मोदी का स्थान तीसरे स्थान पर है पूरे विश्व में। 110 नंबर है दोस्तों कि हाल ही में रेल मंत्रालय ने अपनी सभी मंडलों में ड्रोन कैमरे लगाने का निर्णय लिया है। इस क्रम में सबसे पहले किस मंडल में ड्रोन कैमरे तैनात किए जाएंगे। ये पश्चिम मध्य रेलवे जो है आपका, इसमें ये ड्रोन कैमरे जो है तैनात किए जाएंगे पश्चिम मध्य रेलवे में। 111 है दोस्तों कि हाल ही में राजीव बिंदल किस राज्य के नए विधानसभा अध्यक्ष चुने गए। राजीव बिंदल जो है ये विधानसभा अध्यक्ष चुने गए दोस्तों, ये हिमाचल प्रदेश एचपी हिमाचल प्रदेश के जो है ये नए विधानसभा अध्यक्ष चुने गए हैं। 112 नंबर है हमारा कि हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने किसकी अध्यक्षता में वर्ष 1984 के सिख विरोधी दंगों के 186 मामलों की जांच हेतु एक नई 3 सदस्यीय विशेष जांच दल SIT का गठन किया। ये किसकी अध्यक्षता में जो ये गठित हुआ दोस्तों SIT का, ये हो जाएगा आपका न्यायमूर्ति शिव नारायण ढिंगारा। ये डी हो जाएगा आपका न्यायमूर्ति शिव नारायण ढिंगारा के अध्यक्षता में ये SIT का गठन हुआ। 113 नंबर है दोस्तों कि भारत का पहला कोल टू गैस कन्वर्जन प्लांट कहाँ स्थापित किया जाएगा। यह आपका हो जाएगा ओडिशा में ये जो है कोल टू गैस कन्वर्जन प्लांट पहला है दोस्तों भारत का, ये ओडिशा में स्थापित किया जाएगा। 114 नंबर है दोस्तों कि हाल ही में दक्षिण ऑस्ट्रेलिया सरकार द्वारा विश्व के बृहत्तम सौर ताप विद्युत संयंत्र के निर्माण के लिए मंजूरी दी गई, इसकी लागत कितनी है। इसकी जो लागत है दोस्तों 380 मिलियन पाउंड के बराबर है। ये आपका 114 का ये हो जाएगा। हमारा आज का लास्ट का क्वेश्चन है दोस्तों कि 11-12 जनवरी, ये जो क्वेश्चन है दोस्तों कि 11-12 जनवरी 2018 के मध्य कृषि एवं वानिकी पर चौथी आसियान भारत मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ संपन्न हुई। तो ये हो जाएगा आपका भारत की राजधानी नई दिल्ली में है दोस्तों, ये संपन्न हुई है। तो होप आप लोगों की ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर अच्छा लगा होगा दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और क्या चीज़ का वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा, मैं उस वीडियो को ज़रूर अपलोड कर दूंगा आप लोगों के बीच में। अगर कोई डाउट है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।